الحمدللہ الشمس والولا والعیبت والسنہ والکبری آئی والولا خالق الارض والسما فالق الحب والنوا مالک یوم الاشر والجزا مائی زنوب والخطا سر اللہ المکنون در اللہ المخزون علی وما کانا وما یکن نور الافقیدت والعیون سرور القلب المعزون نعمدو ونستعینوه ونستغفروه ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ولا ند له ولا زد له ولا والد له ولا ولد له ولا ولد ولد جلد جسد يا صبح صعوبا ليت له ولا وسيم جسيم لزيم لزيم نازم منازم لا ولا منازل له ولا منازم له ولا مقابل له ولا مسامي له ولا جسيم جسم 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 لا ولا قسيم قسم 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 لا ولا فريق فرق فرق لا ولا مثيل مثل مثال لا فنشهد ان لا اله الا الله وان ربوبيته وملوكيته وملكه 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 وشمسه وقمره وارضه وسمره وسماه وعده مؤرى ومبرى ومنزه ولا بالجلال وعده يشرك به في ذاته وذاته وحياته وصفاته ونوانه وكلامه متفردا متبكرا متنبرا متنصرا وعليه اللعنة والوبال ونشهد ان سيدنا وسيد ساداتنا وسيد ركعاتنا وسيد جماعاتنا وسيد لطافاتنا ونورنا ونور ديننا ونور دنيانا ونور اخرنا ونور صدورنا ونور قبورنا وجميلنا واجملنا وشفيقنا واشفقنا وكريمنا واكرمنا ورفيقنا وارفقنا وعميمنا ويوامنا وغوثنا ومغيثنا وغيثنا وغياثنا وهمنا ومهيننا وعيننا وعياننا ومرجانا ومأوانا ومولانا محمدا صل على محمد وعلى آل محمد صل على آل محمد صل على آل محمد صل على من آل محمد صل على جمال محمد صل على جلال محمد صل على قبال محمد صل على مآل محمد صل على نوال محمد صل على نفل فضل وصل أصل محمد صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أعوذ بالله السميع العليم العظيم الحفيظ الوجيه الكريم وسلطانه القديم من الرس الخبيث المخبث الشيطان اللئيم الرجيم وكبيره ونفقه ونفسه ورمزه بسم الله الرحمن الرحيم أسائي أباسك ربك مقام محمودا صدق الله مولانا العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وعلى محمد وسيدنا محمد وعلى آله وسلم This part is specially for Rehan and Hamza. Your father said to me, say something in English. After this, I will start my lecture. All praise be to Allah Ta'ala who made us from the Ummah of Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. All praise be to Allah Ta'ala who created Adam alayhi salam, beloved father and mother. All praise be to Allah Ta'ala who created Isa alayhi salam, beloved father. We all testify that there is no God but Allah Ta'ala and Muhammad sallallahu alayhi wa sallam is his final messenger. Countless salutations, salatu salam upon Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, his noble family and companions. Please recite one time to the worship, but louder and better than first. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallim Muhammadin wa barik wa sallim. Imam Tabarani said, This hadith of Allah comes authority of Hazrat Mawla Ali Shaykh Khuda sallallahu alayhi wa sallallahu alayhi wa sallam. Prophet said, Addibu awladakum ala salasi khisali. Teach your children three qualities. The first of them, Hubbu nabishikum, love of your Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Love for the Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam is a measure of one's iman. And our iman is completed and
perfected only when our love for the Prophet sallallahu alaihi wasallam exceeds our love for everything else in this world, including our own lives. Prophet sallallahu alaihi wasallam is reported in Hadith Mubarakah to have said, which can be translated as, because Prophet sallallahu alaihi wasallam did not say in English, he said in Arabic, which can be translated as, none of you becomes a believer until I am dearer to him than his children, his parents, and all mankind. This Hadith Mubarakah mentioned in Bukhari Sharif and Muslim Sharif means agreed one. The best of believers, the Sahaba Karam, companions of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, did show such love for the Prophet sallallahu alaihi wasallam, especially the noblest of them, Hazrat Ali radiallahu ta'ala anhu, speaking on behalf of all the community of Sahaba in Medina Sharif, is reported to have said, the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam is dearer to us than our wealth, our children, our fathers, our forefathers, our mothers, and cool water. At the time of Sibiyatut, the firmly established principle in Islam that our iman is as good as our love for the Prophet sallallahu alaihi wasallam, fairly and accurately expressed by an Urdu poet when he says, without love for the Prophet sallallahu alaihi wasallam, it is difficult to find Allah. He who is not of the prophets cannot be of Allah. Without love for Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faith cannot be complete. To be a Muslim, it is not enough to believe in Allah. Daily prayers, charity, fasting, and Hajj are fine. But despite these, I cannot be among the faithful unless I am ready to be sacrificed for the honor of Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Allah is witness, my faith cannot attain perfection. But the question, why do we love Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam is a special person. He is the last and final prophet of Allah Ta'ala. To love Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam is to love Allah and to love his own prophet and messenger. Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam is the best human being who ever lived on this earth. All the qualities that make a person lovable are in him. He was perfect in his appearance and in his character. He is perfect in his words and deeds. Many people who say, who saw him personally, said that they never saw anyone like him, neither before him nor after him. His cousin and son-in-law, Sayyiduna, Hazrat Ali radiallahu ta'ala anhu, said about him, whosoever saw him suddenly, he saw overwhelmed by him, and whosoever saw him with knowledge loved him. Allah and his angels love him. He is the mercy of Allah to the world. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. He is the best role model. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. For all humanity, in order to receive the love of Allah Ta'ala, we have to follow his way. How to love Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam? This is the most important question for every one of us. Muslims in general love Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam and hold him very dear to their hearts. Our love for the Prophet sallallahu alaihi wasallam should not be only emotional. It should be serious, thoughtful, and it must lead to good and proper action. His love must be sincere and deep in our hearts. We should express it by our tongues, and it must reflect in our actions. बहुत खुशी हुई आपके आने की. खास तौर पे मुझे खुशी होती जब बाबर रहमानी साहब का साया आता है. इनका साया आता था रेहटों के साया जिसम के साथ साथ होता है. खावर साहब ने बहुत बड़ा प्रोग्राम किया है, आप लोगों को बुलाया है और हमारी महफिल को चांद चांद लगा दिए हैं. मोहम्मद अली साहब, सोलावर्दी साहब, ये वाहिद नात खां है जो अपनी नात खुद गौर से सुनता है. इसलिए स्टेज वाले स्पीकर इनके मुंह की तरफ होता है, आप सुने ना सुने वो बंदा जरूर सुनता है. तो ईमान ताज़े हो चुके हैं, तो मेरा तो इस वक्त ईमान फुल ताज़ा है. स्पीकर मेरी तरफ ही था. अब आप जुमला सुनिए. मुझे हज़रत क़िबला अल्लामा बाबर रहमानी साहब ने हुक्म फरमाया है, ये याद रखिएगा, हमारे तमाम
अदारों के मुतफिक का ये सरबरा है और इनकी खिदमात जो है वो ये पूरा डायलस और ये इलाका कभी नहीं भूल सकता। खुदा ताला इनको सलाम करे और जो जो लोग इनके साथ हैं और जितने मदद कर रहे हैं अल्लाह ताला उन सबको सलाम करे। मैंने एक हिस्सा पढ़ा है, जरा समझ कीजिए। असा आसा का रब का मकाम महमूदा, यहां असा जो है उसमें ग्रामर नहीं जाना, यहां असा जो है यकीनी ही समझो, तेरा रब तुझे मकामे महमूद देगा। अब मकामे महमूद क्या है? मैंने इमामे मुजाहिद को पढ़ा, इमामे मुजाहिद रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि मकामे महमूद ये है कि रब कयामत के दिन अपना अर्श मोहम्मद मुस्तफा को देगा। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी। अब उलमा बैठे हो, आप लोग जलवा फरमा हो, बात जरा थोड़ी सी मुश्किल हो जाती है कि यार अर्श तो अल्लाह का है, वजह है अर्श अल्लाह का है, आसमान भी अल्लाह का है, जमीन भी अल्लाह की है, सारी कायनात उसी की है, तो आपने क्या मतलब समझा कि अर्श अल्लाह का है, जमीन उसकी है, मकान तुम्हारे हैं, आसमान उसका है, तुम वहां स्पेस में दो फुटबॉल ग्राउंड के बराबर तुम वहां बना रहे हो, रह रहे हो, कॉलोनी बना रहे हो, आसमान उसका है, तो क्या तसव्वुर किया तुमने कि अर्श उसका है, तो वो समझा कि जैसे बादशाह का अर्श होता है और वो उसके ऊपर बैठता है, ये तसव्वुर अगर बनाया तो टोटली गलत है। क्यों? मैं दलील से बात कर रहा हूं। अल्लाह कुरान मजीद में फरमाता है अल्लज़ीन यहमिलून अल-अर्श वमन हौलहु युसब्बिहून, वो फरिश्तों ने अर्श को उठाया हुआ है और जो फरिश्ते उसके गिर्द हैं वो तस्बीह करते हैं, जो उसके गिर्द हैं। पता चला कि फरिश्तों ने पूरे अर्श को घेरा हुआ है। अब अगर आप ये तसव्वुर रखो कि अल्लाह अर्श पर बैठता है, तो कुरान कह रहा है कि फरिश्तों ने अर्श को घेरा हुआ है, तो अगर वो ऊपर बैठता है तो जिस चीज ने घेरा हो तो वो चीज जो है वो अंदर होगी और ये उसके बाहर होंगे, तो अगर अल्लाह को अर्श पर बिठा दो तो मालूम हुआ कि फरिश्तों ने अल्लाह को घेरा हुआ है, तो जिसको घेरा जाए वो और तो कुछ हो सकता है, अल्लाह नहीं हो सकता। अब उसको कितने फरिश्तों ने उठाया, सूरह हाका पढ़ा गया, ये सूरतें इंसान को बूढ़ा कर देती है। वहां एक जुमला है सूरह 17वीं आयत में, क्या है? अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाता है कि फरिश्ते वो कयामत के दिन अर जाए आसमान के किनारे पे आ जाएंगे और वो अर्श को उठाएंगे, फौकहुम अपने ऊपर, यौमा इज़िल समानिया, टोटल 8 फरिश्ते। ये सूरह हाका की 17वीं आयत है, जिसको तुमने कहा ना हैरान हो गए कि हुजूर को अर्श मिलेगा, उस अर्श को 8 फरिश्तों ने कयामत के दिन उठाया होगा, ये कुरान कह रहा है यौमा इज़िल समानिया। तो यार जिस अर्श को 8 फरिश्ते उठा ले, तुम उसके ऊपर रब को बिठाओगे? नहीं, ये अर्श मलकियत उसी की है, लेकिन कयामत के दिन बैठेंगे मोहम्मद मुस्तफा के ऊपर। ये एक तशरीह इमाम मुजाहिद कहता है, मकाम महमूद। इमाम राजी फरमाते हैं कि मकाम महमूद जो है वो मकाम शफात है, कयामत के दिन मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपकी सिफारिश फरमाई। मुसलमानों आप बहुत खुश नसीब हो, आपने अभी कुरान को भी नहीं समझा, अपना मकाम भी नहीं समझा, हुजूर तो बड़े अरफा वाला है। काश के कुरान समझ, आज मैं दरस दे के आ रहा हूँ, वहाँ एक आयत बड़ी ज़बरदस्त आई है, उस आयत में ये है कि काफर इस कुरान पर हसरत करते हैं। या मुसलमानों को भी तुमने भी इस अंदाज में पढ़ा, नहीं हमें तो तर्जमा आता ही नहीं, मेरा ख्याल है पूरा अलहमशरी कभी नहीं आता होगा, नमाज पूरी का तर्जमा भी हमें नहीं आता होगा, हमने भी तवज्जो नहीं। तो काफर इसकी अहमियत को जानता है कि काश के ये किताब हमारे पास होती। किताब को छोड़ो, यहूदी ने कहा था अल यौम अकमलतु लकुम दीन, ये आयत अगर हम में उतरती तो ईद का दिन होता, ये आयत हम में उतरती तो ईद का दिन होता, और मुसलमानों एक आयत में वो ईद मनाना चाहता है, तो तुम्हारे पास तो 6238 आयत है, कुरान की 6238 आयत है, तुम्हें तो हर रोज ईद मनानी चाहिए, सुभान अल्लाह। लेकिन हमने वो ध्यान नहीं दिया, तो मैं बताना चाहता हूँ आप बहुत फजीलत वाले हो, बड़े अफजल हो। कैसे? आपकी तारीफ कुरान में आई है, कुन तुम खैरा उम्मत, तुम खैर हो,
मैं आपसे पूछता हूं कि आप खैर कैसे हैं? जो आपसे पहली कौमें हैं, क्या उनका कद छोटा था? आपका कद बड़ा है, आपके कद छोटे होंगे और छोटे होंगे, उनके कद बड़े थे, उनके बाजुओं में ताकत कम थी, आप में ज्यादा नहीं, वो उनके बाजुओं में ताकत ज्यादा थी, आपके बाजुओं में ताकत कम है, उनकी टांगों में ताकत ज्यादा थी, उनकी टेक्नोलॉजी भी ज्यादा थी। लोग तो कहते हैं ना आज की टेक्नोलॉजी बहुत पावरफुल, ना नहीं आज की नहीं है, इनसे पहले बहुत टेक्नोलॉजी वो पावरफुल थी। अगर वो टेक्नोलॉजी पावरफुल ना होती तो तुम आज ताजमहल को अजूबा करार ना देते, तुम अहराम मिस्र को अजूबा करार ना देते, तुम उसकी टेक्नोलॉजी को समझते। तो टेक्नोलॉजी वो पावरफुल है भाई, तुम्हारी टेक्नोलॉजी नहीं है, तुम तो उसमें से थोड़ी थोड़ी ले रहे हो। बताना मैं ये चाहता हूँ आप बड़े अफसर किस तरह हो गए। तो सुनिए, हमने बचपन में नाव भी पढ़ी थी, नाव शुरू में पढ़ाई जाती अलामा बाबर रहमानी साहब, उलामा जो बैठे हैं। नाव में मारफा की अकसाम है कि मारफा कौन कौन होता है, जमाए इसमें इशारा मारफा होता है, इसमें मसूल मारफा होता है, अलम मारफा होता है, मुआरिफ बिल्लाम मारफा होता है, यानी जिसको इंग्लिश में आपको बताऊं तो जिस पे आप डी लगाते हो ना, कॉमन नाउन को जब प्रॉपर नाउन करते हो तो इसको कहते हैं मुआरिफ बिल्लाम, यानी वो कॉमन था, तुमने दी लगा के या अलफ़लाम लगा के उसको प्रॉपर कर दिया। अब मारफा आगे क्या होगा, कहते हैं कि जो इन पांचों में से किसी एक की तरफ मुजाफ हो जाए तो वो कामन कामन नहीं जाता बल्कि वो भी प्रॉपर बन जाता है। अब मैं जुमला अर्ज करना चाहूंगा, किताब बुक कामन, किताब वो जैदिन, जैद की किताब, तो जैद अलम था, खास था, अब किताब भी खास हो गई, कामन नहीं रही, अब ये भी प्रॉपर बन गई है। तुम इंसान थे, तुम एक जमात थे, तुम एक कौम थे, लेकिन जब तुमने पढ़ा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, अब आम नहीं रहे, अब उम्मत मुहम्मदिया बन गए, तो मोहम्मद मुस्तफा भी असल, अब तुम भी खास बन गए, तुम भी खास बन गए हो। अल्लाह के बंदो, जो खास बनाया गया हो उसकी तरफ कोई मुजाफ हो जाए वो खास हो जाता है, तो जो है ही खासुल खास, जब उसकी तरफ तुम्हारी किस्मत होगी तो कितने खास हो आप। खास के कभी अपना मकाम समझते, मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजा गया है। सुनो मुसलमानों, इंसान है जिसके पास अक्ल है, यह साहिब अक्ल है, इसलिए आज तक किसी हैवान ने नबूवत का दावा नहीं किया क्योंकि उसके पास अक्ल नहीं है, किसी दरख्त ने नबूवत का दावा नहीं किया, ना खुदाई का दावा किया, उसके पास अक्ल नहीं है। ये खुदाई के दावे हम लोगों ने, जिन्हें अल्लाह ने इंसान कहा है, यही लोगों ने खुदाई के दावे किए, इन्हीं लोगों ने नबूवत के दावे किए, तो इनके पास क्या है, अक्ल है। तो ये अक्ल के जोर पर कभी खुदा बनते हैं और कभी नबी होने का दावा करते हैं। अल्लाह ने फिर हम पर एहसान किया, ये इंसानों की अक्लें कामिल नहीं है। ऐ मोहम्मद मुस्तफा, आप जाइए इनकी जाके अक्लें ठीक कीजिए। मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपको फिर आए अक्लों को दुरुस्त करने के लिए, आपके पास कामिल अकमल हर शय आपके पास काबिल है, आपको भेजा। ऐ इंसानों, अपनी अकल पर भरोसा करने वालों, अपनी अकलों को खत्म करो, मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नक्शे कदम पे चलो। आपने एक आयत पढ़ी होगी, बहुत लोगों ने इसे बयान किया है, आपने सुना होगा, या अय्युहन नबी इन्ना अरसलनाका शाहिदा व मुबशिरा व नज़ीरा व दाइयन इलल्लाहि बिइज़्निही व सिराजन मुनीरा। ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने आपको भेजा शाहिद बनाकर, मुबशिर बनाकर, नजीर बनाकर, दाई बनाकर, सिराज मुनीर बनाकर, बनाकर भेजा है, आकर नहीं बने, तो पहले से हैं तो अब भेज दिया है, वो हुजूर शाहिद हैं। इसीलिए कुरान मशहूद है, शाहिद हो तो कोई मशहूद होता है, मशहूद हो तो शाहिद है, ये जा इसलिए शाहिद मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब मशहूद कौन है, शाहिद तो है ये, मशहूद कौन है, तो फिर कुरान मजीद ने खुद बताया, इन्ना कुरान अल-फज्र काना मशहूदा, ये कुरान मजीद मशहूद है, शाहिद मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो ये बीच में फजर क्या है, ये फजर वो टाइम है जिस टाइम पे शाहिद आया है, तो ये फजर के वक्त मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़हूर हुआ, तो शाहिद फजर में आया, कुरान फजर में मशहूद बना। आप पढ़ो इसे इस वक्त। और एक बात आपको बताऊं, जुमा का दिन बड़ा अफजल है, क्यों, आदम अलैहिस्सलाम इसमें पैदा हुए थे,
तो हफ्ता आपको वेट करना पड़ता है कि आदम पैदा हुए थे जुमा के दिन, जुमा का दिन आए, मौलवी साहब खड़े हों, उसमें एक घड़ी है जिसमें हम दुआ मांगे वो कबूल हो, अल्लाह ताला ने यादगार बरकरार रखी। आए मुसलमानों याद कर लो, नबी की जुबान से कहलवाया जुमे का दिन आदम पैदा हुए थे, इसमें एक वक्त कबूलियत का है, चलो आओ वेट करो सात दिन। लेकिन मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पैदा किया किस वक्त? फजर के वक्त, 4:20 है जो अंदाजे लोगों ने लगाए। सरकार उस वक्त तशरीफ लाए, आओ हमने ये वक्त को रख दिया है, इस वक्त आके इबादत करो, 7 दिन इंतजार करने का, 6 दिन इंतजार करने की जरूरत नहीं है, तहज्जुद के वक्त उठो, मुझसे दुआ मांगो, मैं कबूल करूंगा, क्योंकि मोहम्मद मुस्तफा की विलादत का वक्त है। शाहिद इन कुरान अल फज्र का नाम शहूदा, ये शाहिद है, ये मुबशिर है तुम्हें खुशखबरी देने वाले हैं, ये नजीर है तुम्हें डराने वाले हैं, ये उसके हुक्म से तुम्हें अल्लाह की तरफ बुलाने वाले हैं, सिराज मुनीरा ये चमका देने वाले सूरज हैं, चमका देने वाले मुनीर है ये चमकाने वाले हैं। सिराज कहते हैं सूरज को और सिराज कहते हैं दिए को, मिसबा दिया, शम्स भी कहते हैं लेकिन शम्स रात को आता है, इसके अंदर दोनों आ जाते हैं, सिराज सूरज है। मैं बड़ा सोच रहा था अल्लाह, हम जब कभी मिसालें देते हैं या किसी की खूबसूरती बयान करते हैं तो चांद कहते हैं, तूने कुरान में हुजूर को चांद क्यों नहीं कहा, सूरज कहा है चांद नहीं कहा, क्यों? बाकी शायरों ने चांद इस्तेमाल किया अल्लाह, आपको हदीस में भी मिल जाएगा, मैं कुरान में तलाश कर रहा था चांद क्यों नहीं कहा, वजह यह है। वैसे क्या बात क्या रखेगा, मुशबा मुशबा वही में पूरी तदबीक नहीं होती, वो एक वजह शिबा निकाली जाती है, वो जवाब मैं उसका भी हदीस का भी, लेकिन यहां बात यह है कुरान में नबी को चांद क्यों नहीं कहा, सिराज मुनीरा क्यों कहा? तो जुमला अगर समझ में आ गया तो तुम्हें अपना मर्तबा समझ में आ जाएगा कि किस अजीम नबी की उम्मती हो। वजह यह है कि चांद पहली को मुकम्मल नहीं होता, दूसरी को मुकम्मल नहीं होता, तीसरी को मुकम्मल नहीं होता, चौथी को मुकम्मल नहीं होता, वो जाके 14-15 को मुकम्मल होता है, फिर उसके बाद फिर घटने लग जाता है, फिर 27 के बाद गायब हो जाता है, नजर नहीं आता। तो नबी को चांद नहीं कहा, कोई ये ना समझे कि ये पहले कम था, फिर आहिस्ता आहिस्ता बुलंदी में पहुंचा, नहीं, सिराजन ये सूरज है, तो सूरज जिस दिन से पैदा किया है उस दिन से लेके अब तक कामिल है, कभी नाकिस नहीं हुआ। तो मोहम्मद मुस्तफा को सिराज कहा है रब ने, ये बात याद रखिए, रब जो कहता है ना उसमें हिकमत होती है। तो ये सिराज है आपको चमकाने वाले हैं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो आप नूर आपको हर किस्म का मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलेगा, नूर अदल मिलेगा उन्हीं से, नूर हिदायत मिलेगा उन्हीं से, नूर हया मिलेगा उन्हीं से, इल्म का नूर मिलेगा उन्हीं से, हर नूर आपको मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलेगा। मेरे नबी की आजिज़ी और इंकसारी देखिए कि लोगों से आके कह रहे हैं कि मैं तुम्हारी तरह हूं, हालांकि किसी नबी की ये जसारत नहीं कि वो नबी कह सके कि मोहम्मद जैसे हम हैं, कोई नबी नहीं है उसकी जसारत नहीं, इवन के उलुल अज़्म की जसारत नहीं, उलुल अज़्म 5 हैं, फस्बिर कमा सबरा उलुल अज़्म, अज़्म उलुल अज़्म रसूल 5 हैं, उन पांचों वो जो 4 हैं उन 4ों में से कोई नहीं कह सकता कि हम मोहम्मद मुस्तफा जैसे, क्योंकि आप खातिम हैं। लेकिन मैं हैरान होता हूं कि सरकार कितनी मोहब्बत फरमाते हैं और आजिज़ी का इजहार, इन्नमा अना बशरुन मिस्लुकुम, मैं तुम्हारे जैसा हूं। अच्छा ये जुमला अल्लाह ने नहीं कहा, अल्लाह ने हुजूर से कहा कि तुम कहो कुल इन्नमा अना बशरुन मिस्लुकुम, ऐ महबूब आप कहिए कि मैं तुम जैसा हूं, ऐ अल्लाह पाक जब बाकी बातें तू कह रहा है तो तू ये भी बता देना कि हुजूर तुम्हारे जैसे हैं, तू ही तो कह रहा है, ये हुजूर की जुबान से क्यों कहलवा रहा है, क्या नहीं आप कहें, उसकी रीजन समझते हो क्या है? उसकी रीजन ये है, अगर मैं ये कहूँ कि मैं कम इल्म हूं, नाकिसुल अक्ल हूं, मेरे मुझे कुछ आता नहीं है, तो लोग कहेंगे भाई सुना हुआ है, इस बंदे को सुना हुआ कुछ ना कुछ तो है। लेकिन अगर मेरे उस्ताद डॉक्टर सरफराज नईमी शहीद रहमतुल्लाह कह दे ये नाकिसुल अक्ल है, कम इल्म है, इसके पास इल्म नहीं, तो ये डिग्री बन जाएगा, मैं कहूं तो आज नहीं होगी, मेरा बड़ा कह दे तो डिग्री बन जाएगी, बात पक्की हो जाएगी। रब ने कहा हम नहीं कहते, ऐ नबी तुम कहो तो ये आजिज़ी बन जाएगी, हम कहेंगे या अय्युहल मुज़म्मिल, या अय्युहल मुद्दस्सिर, ताहा, यासी, हम ये कहेंगे। आप अपनी जुबान से कहिए कि मैं तुम जैसा हूं, तुम मेरे करीब आओ, मेरी बात को सुनो, माशा अल्लाह।
ये आजजी और इंकिसारी है, वरना ये बात याद आप नहीं कह सकते, ये जुमला आप नहीं कर सकते। बड़े लोगों ने जुमला शुरू कर दिया। मुसीबत ये है, हैरानी की बात ये है कि फिरका बराइयत किसी बंदे ने भी छोड़ी सिवाय हमारे, और सबसे ज्यादा शोर मचा रहा वो जिसने फिरका बराइयत फैलाई। आज मैं कुरान की आयत पढ़ चुका हूँ, मैं नमाज पढ़ा कर आया, मैं कसम उठा के कहता हूँ कोई भी फिरका हमारी मुखालफत किए बिना वजूद में रह ही नहीं सकता। मेरा चैलेंज है, चलेगा। तुम किसी भी फिरके और जमात से ताल्लुक रखते हो, कोई भी है जो मुसलमानों की है, अल्लाह की कसम वो हमारी मुखालफत किए बिना अपना वजूद बरकरार रख ही नहीं सकता। तो फिरका बराइयत फिर कौन फैला रहा है? क्या या रसूल अल्लाह कहना हराम है, छोड़ा उन्होंने? मिलाद मनाना बिदअत है, क्या उन्होंने कहना छोड़ा? नहीं। कब्र पे जाने वाला मुशरिक है, क्या उन्होंने कहने छोड़ा? नहीं। तो जब हम जवाब देते हैं तो तकलीफ किस लिए होती है? हम तो जवाब दे रहे हैं, फिरका बराइयत तो तुम फैला रहे हो। अभी ये मौजूदा प्रिंस का अब्बा ठीक हुआ तो क्या लिखा हुआ था सऊदी अरब की सड़क पर? आज हमारा बादशाह ठीक हुआ है, आज हमारी ईद है। तेरा बादशाह ठीक हो जाए कि जिसके घुटने काम नहीं करते तो तेरी ईद हो। हमारे मोहम्मद मुस्तफा जिस दिन आए हैं कि जिसने दूसरों को ठीक कर दिया उस दिन हमारी ईद है। नारे तकबीर, नारे रिसालत। ये याद रखना, इसलिए तुम भी धोखे में मत आओ। जब कभी को मुझे याद आया, नेमी साहब फिरका बराइयत नहीं होनी चाहिए, मैं कह यार ये तो बता फिरका बराइयत फैला कौन रहा? कोई किसी एक का नाम आम में से तो खड़ा होकर कह दीजिए जनाब फलां जमात किसी के खिलाफ नहीं बोलती। एक साहब मेरे सामने आए, पूरी जमात को चलाते थे, बोले जी हम तो किसी के खिलाफ नहीं बोलते। मैं कह रही आज मैं अपने बाप का नहीं टॉपर की ये होगा के खिलाफ बोलता कौन है? तू सामने बैठ, खुदा की कसम नहीं बैठा। मैं कहा तू सामने बैठ, मेरा टॉपिक ही ये होगा के खिलाफ कौन बोलता है। तो मुसलमानों खिलाफ नहीं बोलते, बात सिर्फ ईमान आपका पक्का करने के लिए बात की जाती है, इसलिए ध्यान से सुना करो। कुल आपके लिए, आप ये जुमला नहीं कह सकते इन्नमा अना बशरुम मिस्लुकुम, हुजूर हमारे जैसे हैं, ये तुम जुमला नहीं कह सकते। और जी तो फिर क्या हुजूर बशर नहीं है? हाँ है, पर कह नहीं सकते। आपका मामू आपका क्या, आपके अब्बे का क्या लगता है? साड़ा। आपका मामू आपके अब्बा जी का क्या लगता है? साड़ा। तो जरा पुकारना उसको, आया मेरे अब्बे के साड़े, मेरी सुन बात, बात तो सच्ची है। क्या तू नहीं कह सकता? क्या वो आपके अब्बा जी का साला नहीं लगता? लगता है, बात सच्ची है, लेकिन कहना बेअदबी है। अगर किसी की आंख खराब हो तो बुला उसको काना, बात तो सच्ची है लेकिन पुकारना बेअदबी है। मोहम्मद मुस्तफा बशर है, बात सच्ची है मगर कहने से ईमान जाता है। वो कैसे? आप सुन लीजिए, बड़ा छोटे पे हमला करे तो वाकया होता है, छोटा बड़े पे हमला करे तो हादसा होता है। बड़ा छोटे पे हमला करे तो वाकया होता है। आपने हमारे खावर साहब हैं, बिस्मिल्लाह अल्लाह अकबर पढ़कर जानवर ज़िबा किया, ये बड़ा था जानवर छोटा था, ये एक वाकया है कि खावर साहब ने ईद पर 40 बकरे ज़िबा कर दी, वाकया है। बड़े ने छोटे को ज़िबा किया, ये एक वाकया है। और अगर कोई बकरा तुम्हें सींग मार के मार दे तो ये हादसा है, ये वाकया नहीं है। तो बड़ा जब छोटे पे हमला करे तो वाकया है, छोटा जब बड़े पे हमला करे तो हादसा है। तुमने जंगलों में कितने दरख्त काट कर अपने फर्नीचर बनाए? ये भी तो दरख्त कटा, ये भी तो कटा, लामा किबला जहां बैठे हैं वो भी तो कटा, तुमने काटा, वाकया है। और अगर किसी दिन दरख्त तेरे ऊपर गिर जाए तो तुम मर जाए तो हादसा है। तो बड़ा छोटे पे हमला करे तो वाकया है, छोटा बड़े पे हमला कर दे तो हादसा है। रब कहे के नबी बशर है तो वाकया है, अगर उम्मती खड़ा हो के कहे कि वो बशर है तो हादसा है। और ये याद रखना, हादसे में टायर भी फटते हैं, शीशे भी टूटते हैं, सीटें भी उजड़ती हैं, इसी तरह नबी को बशर कहने से ईमान भी जाता है, तौहीद भी जाती है, आखिरत पर यकीन भी चला जाता है। बाबर रहमानी साहब का दिए हुए टाइम में से सिर्फ मेरे पास 5 मिनट बाकी हैं, सुनिए गौर से। मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इहतराम करो, ये इनका बड़प्पन है। गौर से सुन लीजिए, जब तक हम हुजूर का इहतराम नहीं करेंगे अल्लाह अपनी तौहीद भी कबूल नहीं करेगा। कहाँ लेके जाएगा तू तौहीद? इवन कि अल्लाह ताला तुम्हारा रिसालत पर ईमान भी कबूल नहीं करेगा। हुजूर के सामने बैठ कर तुम कहो गई अल्लाह के रसूल अल्लाह नहीं मानेगा। ये मैं खुलासे कुरान पर बता रहा हूँ। وَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَا هُم بِمُؤْمِنِينَ، یہ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ہم اللہ پر ایمان لائے اور یوم آخرت پر ایمان لائے، محمد مصطفیٰ یہ مومن نہیں،
ये मोमिन नहीं है, हम ये मोमिन नहीं है। सूरह मुनाफिकून पढ़िए, मुनाफिकून हुजूर के सामने बैठे आगे आगे कहने लगे हम गवाही देते हैं कि आप अल्लाह के रसूल हैं। अल्लाह ने फरमाया अल्लाह गवाही देता है कि तुम अल्लाह के रसूल हो, अल्लाह भी गवाही देता है, लेकिन ये झूठ बोल रहा है। तो रिसालत नहीं मानी गई, यौम आखिरत का ईमान नहीं माना गया, तौहीद नहीं मानी गई। इनमें प्रॉब्लम क्या थी भाई साहब? ये नमाजें पता कितनी पढ़ते थे, जाके खारजियों को देख लीजिए, नमाजें इतनी पढ़ते हैं आप अपनी नमाज को कुछ समझोगे ही नहीं। लेकिन इनमें एक चीज की कमी थी, वो क्या? रूह। तो रूह जब निकाल दी जाती है तो फिर इंपॉर्टेंट चीज भी जीरो हो जाती है। याद रखिएगा, आप अपने अब्बा जी से कितना प्यार, कितना प्यार, खावर साहब को अपने अब्बा से कितना प्यार था, यहां साथ बिठाया था अपने अब्बा को। लेकिन अब्बा की जब रूह निकल गई तो फिर सब ने कहा अब्बा को जल्दी से मुर्दे खाक कर, अब्बा को जल्दी से मुर्दे खाक कर। मेरे अब्बा गए तो कहा जल्दी जल्दी अब्बा को सुपुर्दे खाक कर, तो आगे आगे हम अब्बा का वेट कर रहे होते। ये तब्दीली तुम्हें क्यों आई? वजह ये है कि तुम्हें पता है लाशौरी तौर पर कि असल अब्बा वो है जो इस बाडी के अंदर रहता था, वो रूह असल में असल चीज वो है, वो इससे निकल गई है। अब ये जिस्म जो है ये जमीन की अमानत है इसे, तो जब रूह किसी चीज से निकल जाती है ना तो फिर तुम खुद ही उसे हटा देते हो। तुम्हें अगर मैं रोटी कागज की बना के दे दूं, बिल्कुल उसी साइज की जैसी आपकी वाइफ बनाती है, उसी साइज की रोटी बना के कागज की दे दूं, साथ में आपको वो सालन दे दूं कि जो जापान में सड़कों पे पड़े होते हैं प्लास्टर के सालन, ऐसे बंदा परेशान हो जाता है, सालन है बिल्कुल परफेक्ट, लेकिन वो सालन नहीं। तो मैं कागज की रोटी दूं आपको और वो जापान के बाहर जो सालन पड़े हुए हैं वो सालन दे दूं, तो ये कागज उसके साथ लगा के खा लोगे, अब वो तो खा ही नहीं सकते। अगर तुमने मुंह में चबा लिए तो तुम्हें ताकत नहीं आएगी, क्यों? इसलिए कि चीज तो है, रूह नहीं है। मुसलमानों तुम कुरान पढ़ते हो, मुसलमानों तुम नमाज पढ़ते हो, मुसलमानों तुम अल्लाह को मानते हो, रूह मोहम्मद मुस्तफा का प्यार तो है ही नहीं है। जब वो है ही नहीं तो ये तुम्हारी चीजें तुम्हें असर कैसे देंगी? तो इसलिए ये मिलाद मनाने का सिर्फ यही मकसद होता था तुम्हें बुलाने का, तुम आओ और तुम्हें पता चले ताकि तुम्हारा ईमान ताजा हो। मोहम्मद अली कितना बेचारा दूर से आएगा, क्या जहाजों में मसला नहीं है? वहां भी मसला है वायरस का, यहाँ नहीं। कहाँ कहाँ ये कि तुम लोगों का ईमान जो है वो जाग जाए, बेदार हो जाए, तुम नबी के जिक्र को सुन लो। नबी बाबर रहमान साहब ने अपनी मस्जिद में करवाया, तो ये कोई नई चीज नहीं है, ये हर जगह होता था। याद रखिएगा, आप लोग चूंकि उस तरफ ध्यान नहीं देते ना, तो लोग जी ये तो तुम लोगों ने खबर बास यार ये तुमने क्या शुरू कर लिया? नहीं, खबर बास ने शुरू नहीं किया, खबर बास अब आया है। ये हजारों ये सैकड़ों साल पहले से मक्के में भी होता था, मदीने में भी होता था। याद रखिए, मक्के में भी होता था, मदीने में। इब्ने बतूता ने लिखा, उसे तो आप लोग पढ़ते होंगे, पढ़े लिखे लोग, इब्ने बतूता ने लिखा, कहने लगा मैं गया मक्के, 12 रबीउल अव्वल था, नजमुद्दीन उस वक्त काजी होता था। ये काजी ऐसा है कि ये बड़ी खैरात करता है, बड़ा नेक है, बड़े नवाफिल पढ़ता है, लेकिन जिस दिन 12 रबीउल अव्वल हो सबसे ज्यादा खैरात करता है, ये इब्ने बतूता कह रहा है। अब बताओ, उस वक्त तो ये नहीं आया था, ये 1923 वाले अभी नहीं पैदा हुए थे। तुम कहते जी फिरका बनाइए, था फिरका बनाई थी, जालिमों ने फैलाई है, पिछले 17 साल बेड़ा गर्क किया पूरी दुनिया का, और अब ये अपना कर रहे हैं। इसलिए इधर ध्यान ना दो मुसलमानों, ध्यान मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ। जब तुम्हारा ध्यान तुम्हारा दिल उनकी तरफ चला जाएगा फिर तुम्हारी हर चीज मुनव्वर हो जाएगी, तुम्हारे चेहरे चमक जाएंगे, तुम्हारे दिल चमक जाएंगे। छोड़ो इनको, इनके पास खुद कुछ नहीं है। आला हजरत ने पहले कह दिया था अगर मान जाते तो आज बच जाते, तुम्हारे 70 साल जाया ना होते, लेकिन कोई बात नहीं, अब भी मान लो मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ। वाह, अल्लाह मसा फरमा रहे। तो ये चीज़ें आपको याद दिलाने के लिए लाते हैं। तो सुन लो, बाकी तुम कहोगे जी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मनाते थे, मैं बड़ा हैरान होता था कि मुस्लिम शरीफ में है। खावर साहब ने तो आज साल के बाद महफिल बड़ी ग्रैंड महफिल बनाई है ना, हुजूर पाक हर मंडे पे मनाते थे, हर मंडे और हुजूर पाक रोजा रखते थे। ये मुस्लिम शरीफ किताबु सियाम है, अबू कतादा से है, या रसूल आप रोजा क्यों रखते हैं हर मंडे को? कह सकते थे कि दोजख से इतना फासला हो जाता है रोजा रखने से, हिंदी सवाब लिखा हुआ है, मैं अल्लाह की इबादत करता हूँ रोजा रखने से रूहानियत नहीं। आपके साथ मैं इस दिन पैदा हुआ था, बात खत्म हो गई, मैं इस दिन पैदा हुआ था, बात खत्म हो गई। और मनाई कैसे रोजा रख के? क्यों? इसलिए कि उस वक्त दिन को उजागर करना इसी तरह था कि कोई ऐसा काम करो कि तवज्जो हो। आप मैं अगर रमजान में रोजा ना रखूं तो आप सब मुझे पूछोगे नवी साहब पानी पी रहे हो? खैर है, क्योंकि मैंने रमजान में रोजा नहीं रखा,
और अगर मैं वैसे तुम में बैठा हूँ रमजान के अलावा और मैं रोटी ना खाऊं तो तुमको दिन साहब खैरियत है आप रोटी नहीं खा रहे तो मैं कहूंगा रोजा रखा है। खैरियत है क्यों रोजा रखा है? तो जब रोजा रख रहे हो तो ना रखें तो तवज्जो होती है, जब ना रख रहे हो फिर रखें तो तवज्जो होती है। तो नबी ने बात रोजे की नहीं की, बात अपनी विलादत की तरफ दिलवाई है तवज्जो की। इधर तवज्जो दो। अब देखो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नात सुनी थी तो कैसे नात सुनी? आपने फरमाया हसन तुम ऊपर बैठो, हम नीचे बैठे, आपकी चादर बिछा दी। अच्छा तो अब क्या नात इसी तरह सुनेंगे हम के? जी मिंबर पे चादर बिछा दी तो क्या आप हमें चादर लाएंगे पहले हुजूर की? वो तो हमें नहीं मिलेगी। तो क्या मिंबर बिछाएंगे? नहीं। ऊपर रखेंगे? नहीं। मकसद ये था कि जो नात पढ़े उसका एहतराम करो। मैं जुमला सुनाना चाहता हूँ, ये कहीं भी मोहम्मद अली सोहरावर्दी ये आज दूल्हा के सीट पे बैठ के नात सुना रहा है, यहाँ भी हो जाएगी, ये नीचे खड़ा होकर सुनाएगा, यहाँ भी हो जाएगी, बाबा रहमानी साहब की मस्जिद में खड़ा होकर पड़ेगा वहां भी हो जाएगी, ये खावर साहब के वहां काउंटर पे जाकर पड़े वहां भी हो जाएगी। मकसद ये नहीं था कि चादरें बिछाओ, मकसद ये था कि मोहम्मद की तारीफ को सुनो, नबी की तारीफ को सुनो। आप जैसे सुन सकते हो सुनो। हुजूर ने रोजा रख के ये बतलाया, असल बात मेरे दिन को उजागर करना और बतलाना है, आप जैसे बतला सकते हो वैसे बतलाओ। तो खावर ने क्या किया? मोहम्मद अली का वेट किया, बाबर हमानी साहब को दावत दी, आप लोगों को बुलाया, लाइटें लगाई, यूं चमकाया, ये बिछाया, वो लगाया, सारों की अल्लाह। खावर साहब खैर है आज? हाँ, आज मेरे मोहम्मद मुस्तफा की विलादत का दिन है। यही बात है। तो जब तुम्हारे जहन में आ गई लो टाइम अमल हुआ। मैं असान या पासा का रब का मकाम महमूद आपका मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मकाम महमूद मिलेगा, और वो मकाम महमूद जिसे मिलेगा सारे सारे उस रिवाय हमद के तले होंगे। आदम अलैहि सलाम और सम दिया हमारे मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के झंडे तले होंगे। 180 सफ़े होंगी, 120 सफ़े होंगी, ये मैं जन्नतियों की बात कर रहा हूँ। 120 सफ़ों में से 80 सफ़े जो हैं वो आप लोगों की होंगी, 80 सफ़े आपकी होंगी। बहुत से सुन लो अपना मकाम और आज अपना मर्तबा संभाल के जा रहा ताकि तुम्हें नबी की अजमत वाजे हो जाए। 80 सफ़े तुम्हारी होगी और तुम सब लोगों के वोटिंग कार्ड तुम्हारे हाथ में होंगे जन्नत, सारों के वोटिंग कार्ड, आदम अलैहि सलाम के वोटिंग कार्ड, मूसा अलैहि सलाम की उम्मत के वोटिंग कार्ड, इसहाक अलैहि सलाम की उम्मत के वोटिंग कार्ड, सबके वोटिंग कार्ड, सबके कार्ड, सबके टिकटें जन्नत के हाथ में होंगी। पर अंदर जा तो नहीं सका, खड़े हो जाओ, आप जाते हो ना, मोहम्मद अली तो भी ताजा ताजा आए हैं, इनसे पूछो जब वोटिंग कार्ड हाथ में था तो सीधा घुस गए थे, बोले नहीं खड़े हो जाओ। अब ये जहाज करवाए खड़े हैं, उन्होंने कहा जो बिजनेस क्लास वाले हैं पहले वो आए। तो वोटिंग कार्ड किसके हाथ में था? सबके हाथ में। तो पहले कौन गया? बिजनेस क्लास वाला। तो वोटिंग कार्ड तो तुमको मिल गया, आदम अलैहि सलाम का कलमा पढ़ने वाले को वोटिंग कार्ड मिल गया, रुक जाओ अंदर नहीं जा सकते। मूसा अलैहि सलाम का कलमा पढ़ने वाले को वोटिंग कार्ड मिल गया, रुक जाओ अंदर नहीं जा सकते। नूह अलैहि सलाम का कलमा पढ़ने वाले को वोटिंग कार्ड मिल जाएगा लेकिन रुक जाओ अंदर नहीं जा सकते। तो जब 120 सफे मुकम्मल हो गई, सबके हाथ में टिकटे हैं, चलो अब चलो, पर अभी तुम जा नहीं सकते। ऐ बिलाल तुम हुजूर की सवारी की लजाम पकड़ो, ऐ नबी तुम ऊपर सवार हो जाओ, सबसे आगे मोहम्मद मुस्तफा, पीछे अंबिया और पीछे मोहम्मद की उम्मत। उसके बाद स्टेप बाय स्टेप सारी उम्र पीछे चले, जोन वन, जोन टू, जोन थ्री, जोन फोर, सारी लाइनें लग गई, दरवाजा जन्नत का अभी भी बंद है, कोई माई का लाल खुलवा नहीं सकता। मेरे नबी गए, जो ही हुजूर यूं दरवाजे के सामने खड़े होंगे, ये इमाम तबरानी क्या कहते हैं, बस इस पर बात मुकम्मल होगी। इमाम तबरानी कहते हैं हुजूर जो ही दरवाजे के सामने गए, दरवाजे पर बैठा हुआ चौकीदार दरबान रिजवान खड़ा हो गया, खासिम खड़ा हो गया, खड़े होके झुक के सलाम करेगा और अर्ज करेगा या रसूलल्लाह, आज से पहले ना मैं खड़ा हुआ हूँ और ना आज के बाद किसी के लिए हूँगा, मैं सिर्फ मोहम्मद मुस्तफा की जात के लिए खड़ा हुआ। तो पता चला कि सलाम के लिए अगर कोई खड़ा नहीं होता तो उसकी प्रॉब्लम है, ये तो जन्नत के दरबानों का काम है, तो ही नबी के सलाम के लिए खड़े होंगे। खड़े हुए, सरकार फरमाते हम जन्नत का दरवाजा खोलेंगे। लो भाई तुम आए तो थे 2020 में, बोर्डिंग पास ले लिया तुमने, और कमाल क्या कहने यार तुम्हारे, आदम अलैहि सलाम कब के, तुम 2020 के, उनकी बोर्डिंग पास वहीं रुके पड़े, तुम्हारा ऐलान हुआ सबसे पहले जन्नत में बिजनेस क्लास। या अल्लाह हम तो गरीब बड़े हैं, कब बिजनेस पैसे से ताल्लुक नहीं रखता, बिजनेस क्लास वो जो मोहम्मद मुस्तफा का कलमा पढ़ के आया है, अब वो कलमा पढ़ने वाला
और आप जाएंगे वहां जाके भी मिलाद ही होगा।